بسم الله الرحمن الرحيم رب زدني علما إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد بعد أن أقول أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفسه يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وإياكم أنيب سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله خالق الوجود من العدم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على سيد الاشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد اس سے قبل کہ میں آج کے درس کی ابتدا کروں میں تمام طلبہ سے بالکل مؤدبانہ اور ایک عاجزانہ گزارش کروں گا کہ چیٹ پہ اس وقت تک کچھ بھی نہ ڈالے جب تک میں نہ کہوں کیونکہ توجہ منتقل ہو جاتی ہے بدنظمی آ جاتی ہے جس کی وجہ سے بات کو پھر نئے طریقے سے شروع کرنا یہ کافی مشکل ہو جاتا ہے آپ سمجھ رہے ہیں میری بات جیسا ہم نے آپ کو پچھلے دروس کے اندر یہ بات بتائی تھی کہ شریعت کے اندر اہل علم کا بہت بڑا مقام ہے اور شریعت کے اندر دین کو اخذ کرنے کا جو طریقہ ہے وہ کیا ہے شریعت کے اندر دین کو اخذ کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اہل علم سے لیا جائے اور اہل علم سے تفقہ حاصل کی جائے اور براہ راست زانبہ تلمس کیا جائے کیا اس کا یہ معنی ہے کہ علم جو ہے کیا کہتے ہیں کتابوں سے نہیں سیکھا جا سکتا یا بالکل سیکھا جا سکتا ہے ہم نے یہ بھی بتایا ہے کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں سبحان اللہ کیونکہ ہم سیر و تفریح کرتے رہتے ہیں تو بسا اوقات جب ہم ایسے پہاڑوں کی طرف جاتے ہیں بس سیر و تفریح کے لیے تو ہم دیکھتے ہیں ایسے ایسے علاقے ہوتے ہیں جہاں پر مسلمان ہوتے ہیں ایک چھوٹی سی مسجد ہوتی ہے لیکن وہ لوگ علم حاصل کرنے کے ان کے پاس ذرائع نہیں ہوتے ظاہر سی بات ہے ایک جامعہ ایک مدرسہ تو ویسے لوگ جہاں پر وسائل نہیں ہیں جہاں پر جو ہے ذرائع ابلاغ نہیں ہیں ویسے لوگ کوشش کریں کہ وہ کیسٹ سے یا کتابوں سے علم سیکھ سکتے ہیں کوئی حرج کی بات نہیں لیکن سب سے بہتر طریقہ کیا ہے کہ یہی کہ وہ اہل علم سے جو ہے شرف تلمذ حاصل کریں ٹھیک ہے تو ہم نے پچھلے درس کے اندر تفصیل سے یہ بات بیان کی کہ یوں سمجھے آپ بنیادی طور پر اہل علم کی فضیلت اہل بدعت سے علم کیوں نہیں لینا چاہیے تحقیق کا کیا مقام ہے اور یہ بھی بات بیان کی کہ عقل کو رائے کو ہمیں داخل نہیں کرنا ہے نصوص کی کیا اہمیت ہے اور خاص کر پچھلے تین درسوں میں ہم نے بیان کیا کہ لا ادری عالم کی سب سے بڑی ڈھال یہ ہے لا ادری کہ میں نہیں جانتا یہ اس کی شان ہے یہ نہیں یہ نقص نہیں ہے کہ یہ کہنا کہ لا ادری سوال کا جواب دینے میں جلد بازی کرنا یہ علم کی دلیل نہیں ہے بلکہ یہ حماقت ہے سوال کا جواب دینے میں وقت لینا دلائل دیکھنا براہین دیکھنا راجع کیا ہے مرجو کیا ہے صحیح کیا ہے احادیث کے اندر ضعیف کیا ہے مسائل کو استنباط کرنے میں کیا فقہا کا یہی طریقہ کار رہا یہ تمام امور پر غور کرنا اور بصیرت کے ساتھ فتویٰ دینا وقت لیتے ہوئے پھر مراجع یعنی اہل علم کی طرف رجوع کرتے ہوئے یہ کس کا کام ہے یہ طلبہ کا کام ہے طلبہ کا کام یا پھر اساتذہ کا معلمین کا یا مفتی حضرات کا یہ کام بالکل بھی نہیں کہ سوال جیسے ہی آ جائے ویسے جواب دے نہیں ہم نے دیکھا سبحان اللہ جب امام شعبہ رحمہ اللہ بہت ساری مثالیں ہیں کبھی ہم فرصت سے پھر اس کو کل بیان کریں گے جب امام شعبہ سے پوچھا گیا کہ آپ کو شرم نہیں آتی کہ آپ اتنے بڑے امام ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کو مسئلہ نہیں معلوم تو آپ نے کیا کہا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم کہ جب فرشتوں کو شرم نہیں ہے یہ بات کہنے میں کہ ہمیں نہیں پتا تو ہمیں کیوں شرمانی چاہیے سبحان اللہ لا ادری بلکہ عبداللہ ابن وہاب رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اگر ہم امام مالک رحمہ اللہ کہ ان سوالات کو جمع کرنا یا با الفاظ دیگر مرتب کرنا شروع کر دے جس کے جواب میں امام مالک رحمہ اللہ نے لا ادری کہا تو تختیاں بھر جائے گی
मैं आपको सिर्फ असर हाजिर के दो मिसालें देता हूँ, बात क्योंकि जिमनन आ गई। शेख अब्दुल अजीज अब्दुल्ला बिन बाज से दो कई सारे सवाल किए गए, मैं दो मिसालें देता हूँ। एक सवाल तो आपको ये किया गया कि क्या दुनिया के अंदर फरिश्ते अल्लाह रब्बुल इज्जत को देखते हैं या अल्फाज दीगर अल्लाह रब्बुल इज्जत का दीदार करते हैं। वल्लाहु आलम। एक सवाल ये भी हुआ शेख अब्दुल अजीज बिन अब्दुल्ला बिन बाज से कि हम कहानी सुनाकर बच्चे को इस किस्म का कुछ सवाल है, तो कहा कि वल्लाहु आलम। अब आप देखें शेख अब्दुल अजीज बिन अब्दुल्ला बिन बाज कोई मामूली आलिम दीन नहीं है। शेख अल्बानी रहमहुल्ला ने 5 उलमा का हवाला दिया था कि ये इल्म के अंदर जो है रुसूख हासिल कर चुके हैं, इनके इल्म बेनजीर है। एक तो शेख अमीन शानकीती का, दूसरा शेख इब्न बाज, तीसरा अब्दुल रहमान मुबारकपुरी, चौथे तकीउद्दीन हिलाली और पांचवे अबू मोहम्मद बदीउद्दीन शाह राशिदी सिंधी रहमहुल्ला। 5 तो उसमें एक जिक्र शेख इब्न बाज रहमहुल्ला का किया था। सुभान अल्लाह, यानी इतने बड़े फकीह हैं, यानी शेख अल्बानी रहमहुल्ला भी उनके फकाहत के उनके इल्म के काइल हैं, तो शेख इब्न बाज रहमहुल्ला के वल्लाहु आलम। आप अल्लामा अब्दुल मन्ना नूरपुरी रहमहुल्ला को उठा कर देखें, शेख अल्लामा अब्दुल मन्ना नूरपुरी रहमहुल्ला के, शेख अब्दुल मन्ना नूरपुरी रहमहुल्ला ने सुभान अल्लाह किस में कहा था, यानी उनके जो रसाइल है आप उसमें उठाकर देखें, मुतअद्दिद दफा शेख अब्दुल मन्ना नूरपुरी रहमहुल्ला ने कई सारे सवाल के जवाब में लिखा कि हमें नहीं पता। तो अहले इल्म की ये सिफत है, यानी आदमी जो इल्म के अंदर रसूख हासिल कर चुका हो उसकी इल्म की ये दलील है कि वो जब मसले की मुकम्मल तहकीक नहीं करता तो वो क्या कहता है, ला अदरी। तो हमने पिछले 3 दरसों में तफसील के साथ ये बयान की थी और ये भी बात हमने गुफ्तगू की थी कि शिर्क से बदतर ये चीज़ है कि इंसान अल्लाह रब्बुल इज्जत के मुतालिक उन उमूर के मुतालिक गुफ्तगू करे जिसका उसे इल्म नहीं। यही बात अल्लाह ने क़य्यम रहमहुल्लाह ने मदारिजुस सालिकीन, जो इमाम हरवी की किताब थी मनाज़िलुस साइरीन, उसकी शरह में लिखी थी, मदारिजुस सालिकीन शरह मनाज़िलुस साइरीन रब्बिल आलमीन। और हमने तफसील से यह बात बयान की थी और फिर मुखतमा फी उसूल तफसीर, जो शेख उसैमीन ने अल्लाह ने तैमिया रहमहुल्लाह की उसूल तफसीर जो थी उसके मुकदमे में शेख उसैमीन रहमहुल्लाह ने क्या ये बात साबित की कि क्यों इसको यानी दीन के मुतालिक अल्लाह रब्बुल इज्जत के मुतालिक बगैर इल्म के गुफ्तगू करने को शिर्क से बदतर करार दिया गया। ठीक है, तो हमने पिछले दरसों में ये बात सुनी, अब हम इंशाल्लाह ये देखेंगे कि उलमा के हुकूक क्या है, यानी सुभान अल्लाह, यानी उलमा का हक क्या है हमारे ऊपर, अवाम के ऊपर, कि हम कैसे अहले इल्म का हक अदा करें। देखिए साथियों, पहली चीज जो सबसे अहम है, जो पहला हक है, यूं समझे कि हम 7 हक बयान, पहला हक ये है कि उलमा से मोहब्बत की जाए। सुभान अल्लाह, क्यों साथियों? अगर वो आलिम है, जाहिर सी बात है आप लोग ये बात जानते हैं कि कुरान और हदीस के अंदर जो बुनियादी तौर पर अकीदे का इल्म रखता है, अकीदे के अंदर सबसे अहम बात, या बाल्फाज दीगर मैं ये नहीं कहता बल्कि बाद मशाइख ने ये बात कही है, मैं बस एक मिसाल देता चलूं, सिर्फ एक मिसाल, मेरी बात को समझे। अगर आप सबीलुन नजा उठा कर देखें, सबीलुन नजा ये किसकी किताब है, शेख हमद बिन अतीक रहमहुल्लाह की। शेख हमद बिन अतीक रहमहुल्लाह कहते हैं कि सुभान अल्लाह, वो एक लतीफ बात बयान करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की किताब, कौन सी किताब, कुरान मजीद, तौहीद के वजूब और इसकी जिद की तहरीन के बाद, क्या माना कि तौहीद को वाजिब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बंदों के ऊपर किया है कि सिर्फ उसकी इबादत की जाए, उसके अफआल में, उसके जो है सिफात में, उसके असमा में, उसकी इबादत में किसी को शरीक ना किया जाए, इस चीज को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बंदे पर वाजिब करार दिया है। कुरान मजीद के अंदर जा बजा, या अय्युहन नास उबुदु रब्बकुम अल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا। तौहीद को वाजिब करार दिया है अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, और शिर्क की जिद, इन अल्लाह ला यग़फिरु अन युशरक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिक लिमन यशा, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने शिर्क को हराम करार दिया है। ये दो चीजें कुरान मजीद में कहते हैं कि इसके बाद, यानी ये दो चीजें, इस बात तौहीद नफ़ी शिर्क, इसके बाद जिस चीज के सबसे ज्यादा दलाइल दिए हैं या जिस चीज को सबसे वाज़ेह कर मुदल्लल और मुफस्सल बयान किया है, वो है वला और बरा, यानी मोहब्बत किसके लिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए, और नफरत किसके लिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत के लिए। और मैंने पिछले दर्स में आप लोगों को वाज़े तौर पर यह नुक्ता बयान किया था कि अहले हदीस की बुनियादी सिफत यह है कि वो अहले सुन्नत से मोहब्बत करते हैं।
अगर कोई शख्स अहले बिदअत से मोहब्बत करे तो क़यामत के दिन वो अलमरु मा मन हब। यहाँ पर एक बात बताना चाहूँगा और ये बात बाद मशाइख ने बड़े लतीफ़ अंदाज में बयान की और मैं चाहता हूँ कि तलबा इस नुक्ते को लिखें और गौर करें। हमारी मोहब्बतें किन से हैं? बास की मोहब्बतें एथलीट से होती है, चाहे वो क्रिकेटर्स हो, चाहे वो फुटबॉलर्स हो, चाहे वो लेकर्स हो जो बास्केटबॉल खेलते हैं, चाहे वो टेनिस प्लेयर्स हो। बास की मोहब्बतें होती है जो पिक्चरों में अदाकार है या फिर जो पिक्चरों में एक्टिंग करते हैं। अब यहाँ पर ये बड़ी खौफनाक चीज़ है साथियों। अब आप पूछ सकते हैं क्यों? अलमरु मा अमन अहब और कमाखाल, क़यामत के दिन आदमी उसी के साथ उठाया जाएगा जिससे वो मोहब्बत करता है। आपकी मोहब्बतें अगर उन लोगों से हैं तो जाहिर सी बात है क़यामत के दिन आप उन लोगों में से उठाए जाएंगे। और कितना खुशकिस्मत है वो शख्स जिसकी मोहब्बत अम्बिया से है, जिसकी मोहब्बत सहाबा से है, जिसकी मोहब्बत उलमा से है, जिसकी मोहब्बत सालिहीन मुज्तहिदीन मुहद्दिसीन से है। कितने खुशकिस्मत है वो लोग जो क़यामत के दिन इन उलमा के साथ उठाए जाएंगे, अम्बिया के साथ उठाए जाएंगे, शहदा के साथ उठाए जाएंगे। तो बता ये चला पहली बात कि आलिम का पहला हक क्या है? कुरान मजीद के अंदर जब इसका जिक्र इतनी तफसील से आया है, क्या माना? मैं मेरे फोन को स्विच ऑफ कर देता हूं क्योंकि मुझे कॉल पर कॉल आ रहा है असल में। जी, तो बात ये बयान कर रहा था कि कुरान मजीद के अंदर अल वला वल बरा ये तफसील से आया। इसका माना क्या है? मोहब्बत सिर्फ अल्लाह के लिए और नफरत भी सिर्फ अल्लाह के लिए। अब इससे क्या मिसाल के तौर पर अगर हम इसको एक इक्तबास से समझें, शेखुल इस्लाम ने तैमिया रहमहुल्लाह की किताब, अगर आप लोग इसको पढ़ना चाहें तो ये उर्दू में है, लेकिन शेख गफरुल हसन मदनी और शेख मकसूर हसन फैजी दोनों भाइयों ने इसकी शरह की है, इंटरनेट पर मौजूद है, आप देख सकते हैं, रफाउल मलाम अनइमतुल आलम। उसके अंदर शेखुल इस्लाम ने तैमिया रहमहुल्लाह एक लतीफ़ बात लिखते हैं, गौर से सुने। मुसलमानों पर, ये शेख उलिस्लाम ने तैमिया रहमहुल्लाह के अल्फाज हैं, मैं कोशिश करूंगा कि ये पूरी किताब का उर्दू तर्जुमा ढूंढ कर या फिर उर्दू तर्जुमा के बाद इख्तबास आपको डालूं क्योंकि किताब अरबी में है, आप लोग समझने में मुश्किल होगी। शेख उलिस्लाम ने तैमिया रहमहुल्लाह रफाउल मलाम के अंदर लिखते हैं, मुसलमानों पर अल्लाह अज़्ज़वजल और इसके रसूल से मोहब्बत व विलायत यानी के बाद मोमिनों से मोहब्बत करना वाजिब है, जैसा कि कुरान ने सराहत की है, बिलखसूस उलमा इकराम से जो अंबिया के वारिस है, जिन्हें अल्लाह ताला ने सितारों का मकाम बख्शा है, जिनसे बहर व बर की तारीकियों में रहनुमाई ली जाती है और इनके इल्म व हिदायत पर मुसलमानों का इजमा है। सुभान अल्लाह। यानी आप देखें अल्लाह ने तैमिया रहमहुल्लाह ने क्या कहा कि कुरान मजीद के अंदर मोमिनों से मोहब्बत करने को वाजिब करार दिया गया है। अब मोमिनों से जब मोहब्बत की जाए तो उसके बाद मोमिनों में सबसे आला जमात, सबसे अरफा काबिल तादीम अकरम जमात कौन सी है? उलमा की है। बल्कि ये जो तारों की जो रिवायत है आप उठाकर देखें, मुस्नद अहमद के अंदर ये मरफुअन है, मौकूफन नहीं, मरफुअन है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उलमा की तमसील किससे दी है? उलमा की तमसील अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सितारों से दी है। क्यों? कि जिस तरह लोग सितारों से हिदायत हासिल करते हैं, यानी रास्ता तलाश करते हैं, यानी दुनिया का जो रास्ता होता है या अल्फाज दीगर दुनिया के अंदर, अब जानते हैं कि जो मराइन अब जो पानी के अंदर सफर करते हैं और आजकल भी सितारों के जरिए से रास्ता तलाश करते हैं, जब वो गुम जाते हैं तो अहले इल्म का यही मकाम है कि लोग जब गुमराह हो जाते हैं तो वो इन्हीं तारों से यानी कौन? उलमा से जो है इल्म हासिल करते हैं। सुभान अल्लाह। तो शेखुल इस्लाम ने तैमिया रहमहुल्लाह क्या कहते हैं कि अम्बिया के बाद सबसे मुकद्दस जमात क्या है? उलमा की। बल्कि अब्दुल्लाह इब्न मुबारक रहमहुल्लाह इब्न क़य्यिम मिफ्ताह के अंदर रखल करते हैं कि नबुव्वत के बाद सबसे अजीम दर्जा क्या है? वो इल्म का है। इस वजह से उलमा से मोहब्बत करना क्या है? वाजिब है। अब यहाँ पर एक बात साथियों, आप लोग बड़े रेक्टेंगल डालकर या रेड डालकर लिखें कि आलिम है कौन, ये भी बात मैं कहना चाहूंगा कि ये उन लोगों के लिए मुंतबक होगा जो आलिम है, ये भी बात समझें। हर कोई शख्स जो अपने आप को आलिम कहता है उसके लिए ये जो है मुंतबिक नहीं होगा। बहरहाल आगे बढ़े आप, यानी इसके बाद भी आप देखें, सुभान अल्लाह, मैं आपको और एक नुक्ता बताता हूँ जो इमाम लैलकाई हिब्बतुल्लाह लैलकाई जिन्होंने शरा उसूल इत्तेकाद अहले सुन्ना वल जमा लिखी है, गौर करें, मेरे अल्फाज नहीं है, काफी सारे इक्तबास है, कहते हैं जब तुम आदमी को देखो, यानी ये बात पहले भी मैंने बयान की लेकिन याद दिहाने के लिए, आदमी को देखो कि अहले बसरा में अयूब सख्तियानी इब्ने औन यूनुस और तैमिया यानी उलमा अहले सुन्ना और उसके बाद हम्माद इब्ने सलमा, माज़ इब्ने वहाब, वहाब इब्ने ज़रार, वहाब इब्ने ज़रीर, इनसे मोहब्बत करता है,
कूफा में तलहा इब्न मुसर्रफ, यानी ये उलमा से मोहब्बत करता है तो इसके खैर की उम्मीद रखो। क्या माना कि जब वो उलमा से मोहब्बत करता है तो वो खैर पर है, और जब वो मोहब्बत नहीं करता तो वो शर पर है। क्यों साथियों ऐसा क्यों कहा गया? इस वजह से कि आलिम जो बात करता है, जाहिर सी बात है, वो उसके घर की बात नहीं करता, वो शरीयत की बात करता है, और जब वो शरीयत की बात करता है तो बिदआत की जो अहले बिदआत होते हैं, अहले शिर्क होते हैं, अहले यानी जो जनादिका होते हैं, जो हेरेटिक्स होते हैं, तो उनकी दुकानें बंद पड़ जाती है। क्यों? उनके जो बेजा तावीलात है, उनके ये तहरीफात है, तावीलात है, तशबीहात है, तमसीलात है, ये पूरे जो है रायदा हो जाते हैं, तो वो नफरत करने लगता है। और हकीकत में वो आलिम से नफरत नहीं कर रहा है, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, वो शरीयत से नफरत कर रहा है। इसी वजह से उलमा की तौहीन कुफ्र है। क्या है? मैं अल्फाज को दोहरा रहा हूँ, उलमा की तौहीन कुफ्र है। मैं इंशाअल्लाह तफसील से कल उस पर मुदल्लल अंदाज में बयान करूंगा सूरह तौबा की आयत की रोशनी में। बहरहाल अब वो हमारा मौजू नहीं है। बात ये अर्ज कर रहा था कि अहले इल्म से मोहब्बत करना ये खैर की अलामत क्यों है? क्योंकि हकीकत में वो शरीयत से मोहब्बत कर रहा है, जो चीज अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नाजिल की उससे मोहब्बत कर रहा है। और अहले सुन्ना से नफरत करना हकीकत में ये है कि वो बिदात से मोहब्बत कर रहा है। और आप जानते हैं क्या है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम नसाई ने सुनन कुबरा के अंदर क्या कहा कि जो हमने खुतबा पढ़ा है कि हर बिदात गुमराही है, और हर गुमराही कहाँ लेकर जाती है? फिन्नार, जहन्नम में लेकर जाती है। इमाम तहावी रहमहुल्ला, उनकी जो मारूफ किताब है अकीदे तहाविया, इमाम तहावी लिखते हैं इसके साबिकीन यानी सहाबा, अस्साबिकून अल्लज़ीना मिनल मुहाजिरीन वल अंसार, सहाबा और इनके बाद ताबईन में से अहले खैर व असर, अहले फिक व नजर का जिक्र खैर किया जाएगा, जो इनका जिक्र बुराई के साथ करेगा वो राह रास्त से हटा हुआ है। यानी क्या माना कि जो उलमा है, जो ताबईन में अहले खैर है और अहले असर है और अहले फिक है, यानी उलमा, इनका जिक्र जबी भी किया जाए खैर के साथ किया जाए, और जो खैर के साथ नहीं करता वो किससे हटा हुआ है? वो सुभान अल्लाह, वो रास्ते से हटा हुआ है। शेख उल इस्लाम ने तैमिया रहमहुल्ला मजमूअल फतावा के अंदर एक और एक बात लिखते हैं, गौर से सुने, जो किसी शख्स को कोई भी हो मुतय्यन करके, यहाँ पर ये बात भी याद रखें, एक बात जो शेख उल इस्लाम ने तैमिया रहमहुल्ला ने बयान की, गौर से सुने और इसको समझने की कोशिश करें। शेख उल इस्लाम ने तैमिया रहमहुल्ला कहते हैं, जो किसी शख्स को खा कोई भी हो मुतय्यन करके कौल व फेल में इसकी मुआफ़िकत की बुनियाद पर दोस्ती व दुश्मनी को, यानी दोस्ती व दुश्मनी को, अगर आदमी मोमिनों में से कुछ लोगों के तरीके पर यानी अदब सीखे, जैसे अइमा मशाइख मुत्तबीन, तो इसके लिए जायज नहीं कि अपने इमाम और साथियों को अपना मियार और पैमाना बना ले। ये मजमूअल फतावा में, मुझे मालूम है कि आप लोगों को ये बात समझ में नहीं आई, मैं समझाता हूँ, गौर से सुने। ये पहले भी कहा था कि ये इल्म का जो सब्जेक्ट होता है वो काफी ड्राई सब्जेक्ट होता है, एक्साइटमेंट उसके अंदर उतना होता नहीं जितना हम एक्सपेक्ट करते हैं। उन्होंने क्या कहा, मैं बात को दोहराकर आपको समझा दूं, जो किसी शख्स को खा कोई भी हो, क्या माना खा कोई भी हो, चाहे वो सैयदना अबू बकर हो, सैयदना उमर हो, सैयदना अली हो, सैयदना उस्मान हो, फिर उसके बाद कोई भी हो, मुतय्यन करके खौल और फेल में इसकी मुआफ़िकत की बुनियाद पर दोस्ती और दुश्मनी करे, क्या माना? अब मैं इसकी वाज़े मिसाल आपको देता हूं और आप देखें कि क्या ऐसा होता है या नहीं, गौर से समझे मेरी बात। यजीद को आप ले लें, यजीद को, ठीक है, यजीद वही यजीद जो सैयदना माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु का बेटा है। अब जाहिर सी बात है इसमें हम नहीं आएंगे कि वो मोमिन था, सैयदना हुसैन के कत्ल में शामिल था या नेक था, ठीक है, अब वो बहस में हम नहीं जाते कि भाई हाँ वो लानती था सुयूती इब्ने जौज़ी, ठीक है, वो नेक था इमाम गजाली और उसके बाद इब्ने हम्बल, अहमद इब्ने हम्बल नहीं, दूसरे एक हम्बली थे, इसमें हम नहीं जा रहे हैं। तलबा को बताना चाहूंगा, मैं दूसरा नुक्ता बयान कर रहा हूँ, ये बहस ही नहीं है, इसको छोड़ दें। अब यजीद को बुनियाद बनाकर आजकल क्या हो रहा है कि जो यजीद से मोहब्बत करेगा वो हमारा दुश्मन है, और जो यजीद से नफरत करेगा वो भी हमारा दुश्मन है। दोनों तरफ, एक तरफ राबजी होते हैं, राबजी तो आप समझते हैं ना, जो अहले तशय्यो है, जो यजीद से मोहब्बत करता है वो नासबी है, और नासबी क्या कहते हैं, जो यजीद से नफरत करता है वो क्या है, राफजी है। समझे आप ये बात, या ये मिसाल समझिए, अगर समझ गए तो एस टाइप कर दें क्योंकि ये मिसाल थोड़ी मुश्किल है। बारकल्लाहु फिक। अब देखें कि इसका मतलब क्या है, एक शख्सियत को बुनियाद बनाकर, एक पर्सनैलिटी को बुनियाद बनाकर
अलवला वल बरा की बुनियाद बनाई जा रही है कि जो इसको मेयार बनाया जा रहा है। नहीं समझे, ठीक है मैं समझा देता हूँ, गौर से समझे। मेयार, कंपास, स्केल किसको बनाया जा रहा है? ये है यजीद, मिसाल के तौर पर। जो इसको मारे वो हमारा दुश्मन है, और जो इससे मोहब्बत करे वो हमारा दोस्त है, और दूसरे कहते हैं जो इससे मोहब्बत करे वो हमारा दुश्मन है। इसको मेयार बनाया जा रहा है, हालांकि शरीयत के अंदर ये बिल्कुल एक बिदात है, गुमराही है। मेयार क्या है कोई बता सकता है? मेयार दीन है, अल्लाह और अल्लाह के रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मेयार है। मेयार कोई शख्सियत नहीं है, ये बात समझ रहे हैं आप? तो मोहब्बत किस बुनियाद पर होगी? मोहब्बत इस बुनियाद पर नहीं होगी कि वो हनफी है, वो शाफी है, वो मालिकी है, वो हम्बली है। नहीं, मोहब्बत इस बुनियाद पर होगी वो शरीयत के आलिम है। मोहब्बत इस बुनियाद पर नहीं होगी कि वो हमारे महले से ताल्लुक रखते हैं, हमारे मदरसे से ताल्लुक रखते हैं, हमारी मस्जिद के इमाम है। नहीं, ये मोहब्बत मकबूलियत की मोहब्बत नहीं है। मोहब्बत किस बुनियाद पर होगी? अल्लाह के लिए। ये बात समझिए, इस वजह से ये नुक्ता बयान कर रहा हूँ। आलिम से मोहब्बत इसलिए नहीं होगी कि वो आलिम हमारा करीबी है, हमारा बेटा है, हमारा भाई है, हमारी बहन है। नहीं, किस वजह से? इस वजह से कि वो शरीयत का इल्म रखता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत की रजा के लिए हम उससे मोहब्बत करते हैं। ये बात समझ, ये बात इस वजह से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है? आगे बढ़े आप, शेख उस्लाम तैमिया रहमतुल्लाह ने और भी इसको मुदल्लल अंदाज में मजमूअल फतावा की जिल नंबर, अगर आप उठाकर देखें जिल नंबर है 11, हाँ जिल नंबर 11, 37 जिल्दों में छपी है। किसी के लिए जायज नहीं कि किसी शेख से निस्बत करके उसकी मुआफ़क़त पर दोस्ती और उसके मुखालिफत पर दुश्मनी करें। ये बात समझ रहे हैं आप कि अगर शेख मान ले तो हम दोस्ती करेंगे और शेख नाराज हो जाए तो दुश्मनी करें, बल्कि इसके लिए जरूरी है कि हर ईमान वाले और तमाम मशायख वगैरह में तक़वा से मारूफ लोगों से मोहब्बत व दोस्ती रखें और किसी से खास इजाफी मोहब्बत व विलायत ना रखें, मगर इस वक्त जब उसे इसकी बाबत मजीद ईमान और तक़वा का इल्म हो। लिहाजा जिसे अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकद्दम रखा है उसी को मुकद्दम रखा जाए, और जिसे अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजीलत वाला बना है उसी को फजीलत यानी दी जाएगी। यानी आप समझे मेरी बात? अब इस्लाम तैमिया रहमतुल्लाह ने क्या कहा, अब ये बात कहाँ होती है मैं बताता हूँ आप लोगों को। देखिए, बरेलवियों को देखें खासकर, मुरीद जिसे मोहब्बत करने के लिए कहता है वो करते हैं, मुरीद जिसे नफरत करने के लिए कहता है वो नफरत करते हैं, और बसा औकात ऐसा होता है मुरीद जिससे नफरत करने के लिए कहता है सुभान अल्लाह वो चीज अल्लाह के पास महबूब होती है। ये क्या है? कुफ्र है, कोई शक नहीं इसमें। अगर आप एक ऐसी चीज से मोहब्बत कर रहे हैं जिस चीज से अल्लाह नफरत करता है तो आप किस मुंह से अपने आप को ईमान वाले कहते हैं? बात समझ में आई आपको? जी पीर, बिल्कुल। तो बात समझ में आई आप लोगों को? ये जो पीर होते हैं तो सुभान अल्लाह, बताना मकसद ये है कि हम किसी की, यानी हमारे पास मेयार क्या है। मैं यहाँ पर यही बात बताता हूँ, बात दूसरी तरफ ना जाए, फर्क क्या है? देखें, इमाम अबू हनीफा रहमहुल्ला, इमाम शाफी, इमाम बुखारी, जितने भी उलमा हैं, इमाम मालिक ने क्या ही बड़ी खूब बात कही। क्या कहा इमाम मालिक रहमहुल्ला ने? मा मिन कौलिन, हर किसी की रद्दुन व मर्द, रद्द किया जा सकता है, अलैहि साहिबी इल्ला अलैहि साहिबी हाज़िल खबर औ कमा क़ाल इमाम मालिक, हर एक के कौल को रद्द किया जा सकता है। यानी इल्म की दुनिया है, हम आपको पहले से कह रहे हैं कि बुरा मानने की कोई बात नहीं है मेरे भाई, आप मेरी बात नहीं भी मान सकते। इल्म की दुनिया के अंदर सिर्फ एक मखलूक की बात मुखालिफत करना उसकी बात कुफ्र है। फला वरब्बिका ला युमिनूना हत्ता युहक्कीमूका फीमा शजरा बैनहुम सुम्मा ला यजिदू फी अन्फुसिहिम हरजा मिम्मा क़ज़ैत व युसल्लिमू तस्लीमा। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अपनी जात की कसम उठाकर कहता हूँ कि जो आपको फैसल नहीं मानता, फैसल से मुराद फैसला करने वाला नहीं मानता, हम उसको मोमिन नहीं मानते। शरीयत के इमाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इल्मे शरीयत के इमाम इमाम अबू हनीफा, इमाम मालिक, इमाम शाफी, इब्ने तैमिया, इब्ने हज़म, बहुत सारे उलमा इला आखिरी, अब उसकी तफसील में जाना हम नहीं चाहते। फर्क क्या है? शरीयत के इमाम, इल्म शरीयत के इमाम, इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह, इमाम मालिक, इमाम शाफी, इमाम इब्ने हंबल, मुहद्दिसीन, इमाम बुखारी, इमाम मुस्लिम, अबू दाऊद, तिर्मिज़ी, नसाई, इब्ने माजा, इब्ने हज़म, इमाम गज़ाली, बाक़िलानी, शहरस्तानी, उसी तरीके से अब्दुल मलिक अल जुवैनी, उसी तरीके से अबू उमर राज़ी, फिर उसके बाद आप 7वीं सदी में आ जाए, इब्ने तैमिया, इब्ने क़य्यिम, इब्ने हजर, सुयूती, क़स्तलानी, ये पूरे उलमा क्या है? शरीयत के इल्म के इमाम हैं। जब वो बात कहेंगे, जब वो अमल करेंगे, जब वो फतवा देंगे, जब वो राय देंगे, जब वो इज्तिहाद करेंगे,
जब वो बहस करेंगे, जब वो मुनाजरा करेंगे, उनका हर अमल, उनका हर कौल, उनका हर फेल, उनकी हर तकरीर, उनकी हर बात दलील की मोहताज होगी। क्या कहा मैंने? दलील की मोहताज होगी। उनकी कोई बात उस वक्त तक काबिल एतबार नहीं होगी जब तक कि वो अपनी बात के लिए दलाइल पेश ना कर दे, नुसूस पेश ना कर दे। लेकिन शरीयत के इमाम की फजीलत यह है कि जो कुछ वो करता है वो खुद दलील है। सुभान अल्लाह, ये फर्क है साथियों। इल्म शरीयत के इमाम जो कुछ भी करे वो दलील के मोहताज है, लेकिन शरीयत के इमाम जो कुछ भी करते हैं वो खुद दलील है। ये है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम। ये फर्क है, यानी इन्हीं की, यानी फर्क करने वाली जात वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात है, किसी और की जात फर्क नहीं कर सकती। यानी किसी और को हम बुनियाद बनाकर ये नहीं कह सकते। आज बाज हम लोगों को देखते हैं सुभान अल्लाह के बैंगलोर के पास जोहला है, मैं जानता हूँ, जैसे वो जोहला के नाम भी मैं जानता हूँ, लेकिन मुनासिब नहीं कि उनके नाम लो, वो इस लायक भी नहीं। कहते हैं कि जो शेख रबीब ने हादी अल उमेर अल मदखली से मोहब्बत करें वो अहले सुन्नत में से हैं, और जो उनकी मुखालिफत करें वो अहले बिदअत में से। सुभान अल्लाह, यानी ये भी कोई बात हुई? यानी इतना, ये तो गुलू है। हम सुभान अल्लाह, हम बिल्कुल शेख रबीब ने हादी अल उमेर अल मदखली हफिज़हुल्लाह से मोहब्बत करते हैं, बिल्कुल उनके इल्म की, उनके फजल का हम एतराफ़ करते हैं बिलाशक, लेकिन हम ये बात बिल्कुल नहीं मानते कि जो उनसे मोहब्बत करे वो अहले सुन्नत में से, और जो उनसे अख्तलाफ करे वो अहले बिदअत में से। बिल्कुल भी नहीं। ये जो तरीका है वो अहले सुन्नत का नहीं है, अहले बिदअत का है। शेख उल इस्लाम ने तैमिया रहमतुल्लाह ने क्या कहा, मैं दूसरा इक्तबास पढ़ रहा हूँ, किसी के लिए जायज़ नहीं कि आवाम के लिए किसी शख्स को खड़ा करे, इसके तरीके की दावत दे और इसी बुनियाद पर दोस्ती और दुश्मनी करे, सिवाय नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। ना ही इनके लिए कोई बात और फरमान मुतय्यन करे किसको बुनियाद पर दोस्ती और दुश्मनी रखे, सिवाय अल्लाह और उसके रसूल के कलाम व फरमान और इजमाए उम्मत की। बल्कि ये अहले बिदअत का काम है, और जो लोगों के लिए किसी शख्स या बात को मुतय्यन करे इसके जरिए उम्मत के दरमियान तफरका पैदा करते हैं, इसके जरिए इस बात पर नस्बत पर दोस्ती और दुश्मनी करते हैं। किसने कही ये बात? शेख उल इस्लाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने। तो पहली बात साथियों जो हमें समझ में आई वो यही है कि हम अहले इल्म से मोहब्बत करें किस बुनियाद पर? अल्लाह रब्बुल इज्जत। और सुभान अल्लाह साथियों, जो अहले इल्म से मोहब्बत क्यों करें, ये भी बात जरूरी है कि अहले इल्म से मोहब्बत क्यों करनी चाहिए। अहले इल्म से मोहब्बत इसलिए करनी चाहिए कि उनका जो एहसान है वो वालिदैन से भी बढ़कर है। वालिदैन आपको जो जिंदगी देते हैं वो जिस्मानी जिंदगी है, लेकिन अहले इल्म जो आपको जिंदगी देते हैं वो रूहानी जिंदगी है। वालिदैन आपको दुनिया में कैसे, आप दुनिया के अंदर कैसे, आप यूं समझे आप दुनिया के अंदर दुनिया कैसे गुजारे, वालिदैन आपको उसकी तालीम देते हैं। दुनिया के अंदर कैसे जिंदगी बसर करनी है, दुनिया के अंदर कैसे अपने आप को खुश खुर्रम रखना है या सब्ज़ो शादाब रखना है या आफियत के आलम में रखना है। लेकिन उलमा आपको आखिरत की तालीम देते हैं कि आखिरत के अंदर, यानी ये दुनिया की आँख से, दुनिया के मसाइब मुश्किल हालात से, मलाहिम से, फितन से महफूज कर रहे हैं, लेकिन उलमा आपको इल्म के जरिए से आखिरत के जो मलाहिम हैं, आखिरत के जो फितने हैं, आखिरत की जो हौलनाकियां हैं, उससे आपको महफूज कर रहे हैं। इस वजह से अहले इल्म से मोहब्बत करना आपके ऊपर वाजिब हो जाएगा। क्यों? ये वही मखलूक है, ये वही जमात है जो आपके लिए सुभान अल्लाह, यानी क्या कर रही है आपके लिए सुभान अल्लाह, आखिरत का तोशा या आखिरत के अंदर नजात के दरवाजे खोल रही है या नजात के रास्तों की तरफ आपकी रहनुमाई कर रही है। बिल्कुल, आप देखें इमाम, क्या आप नहीं समझते कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह का आपके ऊपर एहसान है? हम ये बात समझते नहीं। आज आप देखें, मैं बस आपको एक मिसाल देता हूँ, आप उठाकर देखें, आज के दौर में इल्म हासिल करना इतना आसान हो चुका है। क्यों? तर्जुमे मौजूद है। आप आसानी से बुखारी क्यों, मैं आपको पूरे वसूख से ये बात कह रहा हूँ, कोई ये ना समझे कि फैसल अफरोज हवा में बात कह रहे हैं, बिल्कुल भी नहीं। आज से 300 साल पहले उठाकर देखें, फतुल बारी मौजूद नहीं थी। मालूम है आप लोगों को ये बात, नवाब सिद्दीक हसन खान भोपाली ने पहली दफा मिस्र से, इजिप्ट से उसको जो है छापकर उलमा में बांटा, फतुल बारी। और आज आपके स्मार्टफोन में आप मार कर देखें, आपको फतुल बारी एक 10 मिनट में डाउनलोड हो जाएगी, पूरी 17 जिल्दों में, तहकीक के साथ, मसादिर के साथ, मराजे के साथ। किसका एहसान है? अहले इल्म का एहसान है, जो तहकीकात कर जो पूरे जो है वसाइल को जमा कर जो है, यूं समझे आप, इल्म को आम कर रहे हैं। ये उलमा का एहसान है। तर्जुमे आपके पास मौजूद है, तफासिर, शुरुहात, कई हर चीज आप लोग मालूम कर सक रहे हैं। किसकी मेहनत है? उलमा की मेहनत है। तो ये एहसान है उलमा का।
हाँ, ये अलग बदकिस्मती है कि शऊर हमें नहीं रहता, हम इस बात के कॉन्शियस नहीं रहते कि हाँ भाई इतनी चीजें हमको मिल रही है, मेहनत किसकी है? जाहिर सी बात उलमा की है। इतने तफासिर मिल रहे हैं, मेहनत किसकी है? उलमा की है। रफाउल मलाम मैंने आपको कहा, आप जाकर पढ़ भी सकते हैं। अब क्या करेंगे आप जाकर? शेख जफर किसकी मेहनत है? शेख जफर की मेहनत है, शेख मकसूद की मेहनत है। जब जाकर आपको एक पूरी, जाहिर सी बात है, इब्ने तैमिया कि अरबी को देखें आप, कैसे आप समझेंगे इब्ने तैमिया की अरबी को? जाहिर सी बात है आप समझ नहीं पाएंगे। अब तर्जुमा भी पढ़ रहे हैं तो किसकी मेहनत है? मुतर्जिम की मेहनत है। एक आलिम जो अरबी और उर्दू समझता है, उसने मेहनत कर तर्जुमा किया है कि उर्दू दान भी इब्ने तैमिया के इल्म से जो है फायदा उठा सके। अब्दुल जब्बार गजनवी का पूरा जो खानदान है, आप उठाकर देखें, बात दूर चली जा रही है, पूरे खानदान ने मिलकर मेहनत की, गजनवी खानदान ने, कि इब्ने तैमिया और इब्ने कय्यिम की पूरी किताबों को, तारीख एक लंबी तारीख है, इंसान अगर पढ़े तो उसके आंख में आंसू आ जाए। गजनवी खानदान की तारीख आप पढ़ें, कितनी मेहनत उन लोगों ने की है इब्ने तैमिया और इब्ने कय्यिम के उलूम को बर्रे सगीर, यानी ये जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, उसके अंदर लाने के लिए। बहरहाल वो हमारा मौजू अभी नहीं है। तो बात ये बयान कर रहा था कि पहला हक जो उलमा पर है कि उलमा से मोहब्बत की जाए, ये पहला हक है उलमा का। अब साथियों दूसरा हक वो क्या है? चलिए मैं आपको इससे भी पहले एक बात जो खतीब बगदादी रहमतुल्लाह ने दिलचस्प बात बयान की वो मैं आपके सामने बयान करता हूँ। इमाम ज़ाफ़रानी रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि बिशर मिर्सी ने हज किया, जब वापस आया बिशर मिर्सी, बिशर मिर्सी जानते होंगे आप लोग, कितने लोग जानते हैं बिशर मिर्सी को? ये एक यूं समझे मुतज़िली था, मुनकर हदीस था, और उसके वालिदा ने, बिशर मिर्सी के वालिदा ने खुद उस पर जरा की। ये भी एक दिलचस्प वाकया है, और इमाम शाफी ने इसको धूल चटा दी। अब तफसील नहीं है मेरे पास कि मैं पूरी, आप अगर आप पढ़ना चाहें तो इमाम बहकी रहमतुल्लाह की मनाकिब शाफी जरूर पढ़ें, तो आपको और भी तफसीलात मिलेगी। बहरहाल बिशर मिर्सी बिदाती था, उसने हज किया, तो वापस आया तो कहने लगा, मैंने हिजाज में एक शख्स को देखा है, यानी इमाम शाफी की तरफ इशारा है, एक शख्स को देखा, मैंने इस जैसा सवाल करने वाला और जवाब देने वाला नहीं देखा, यानी इमाम शाफी रहमतुल्लाह। कहते हैं चुनाचे इमाम शाफी रहमतुल्लाह हमारे पास आए तो लोगों ने घेर लिया, और बिशर के पास लोग कम हो गए। बिशर के पास आया और उससे कहा, ये इमाम शाफी रहमत तशरीफ लाए जिनका तुम तस्करा कर रहे थे। इसने कहा, इनकी जो हालत थी अब बदल चुकी है। कहते हैं चुनाचे बिशर की मिसाल भी वैसे ही है जैसे अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला की मुसलसल यहूदियों की थी। क्या माना? अब ये बात समझे कि नहीं? नहीं समझे आप लोग ये बात? ये जरा बहुत लतीफ बात है, गौर से समझे। अब्दुल्ला बिन सलाम रजी अल्लाह तआला एक सहाबी थे, आप जानते हैं उन्होंने इस्लाम कबूल किया, वो अहले किताब में से थे। जब इस्लाम उन्होंने कबूल किया तो यहूदी क्या कहते थे इस्लाम कबूल करने से पहले? कि ये बहुत बड़े आलिम थे। ये बात समझ गए आप लोग? ये बहुत बड़े आलिम हैं। अब जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो उन्हीं के लोगों ने उनकी मुखालिफत शुरू कर दी कि भाई अब ये तो क्या है, ये आलिम नहीं है, ये कुछ भी नहीं है, ये तो बेदीन है, फला फला। ठीक है, अब बिशर मिर्सी जब तक इमाम शाफी मक्के में थे तो बहुत बड़े आलिम थे, लेकिन बिशर मिर्सी जब इमाम शाफी यहाँ आ गए तो वो बहुत बड़े आलिम नहीं है। क्या माना साथियों? कि क्या, यानी इस वाक्य से क्या सीखने को मिला? ये कि आप ये ना देखें कि आलिम आपके हक में बोल रहा है या आपके खिलाफ बोल रहा है, आप ये देखें कि जो बात कह रहा है वो सही है या नहीं। अब्दुल्ला बिन सलाम उस वक्त तक आलिम थे जब तक कि उनके हक में गुफ्तगू हो रही थी, जब उनके मुखालिफ हो गए तो आलिम नहीं रहे, तो ऐसा भी नहीं होना चाहिए। काफी अहम बात है। दूसरा बात यह है साथियों कि उलमा का एहतराम और उनकी इज्जत व तकरीम करना चाहिए, सुभान अल्लाह, यानी उनका हद दर्जे एहतराम करना चाहिए। क्या माना? यानी यूं समझे आप, उनकी तौखीर में या अल्फाज दीगर उनकी शान में कुछ कमी नहीं आना चाहिए, और इसकी बहुत सारे अहले इल्म ने बहुत सारे अहादीस इसके इस हक के लिए या फिर इस हक के जिमन में पेश की। मिसाल के तौर पर इमाम इब्ने हंबल मुस्नद के अंदर नकल करते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, लैसा मिन्ना मन लम यरहम सगीरना, कि वो हम में से नहीं है। अब यहाँ पर आप लोगों को शायद याद हो, फलेसा मिन्ना का ये माना बिल्कुल भी नहीं। बाद लोगों ने क्या कहा, फलेसा मिन्ना का ये माना कि वो हम में से नहीं। मैंने जब एग्जाम रखा था तो मुकदमे के अंदर आपको ये हदीस बयान की थी, फलेसा मिन्ना का ये माना बिल्कुल भी नहीं कि वो मुसलमानों में से नहीं है या मोमिनों में से नहीं। फलेसा मिन्ना के मुख्तलिफ माने उलमा ने बयान किए हैं। आप अल्लामा ऐनी रहमतुल्लाह की उम्दतुल खारी शरह सही अल बुखारी उठाकर देखें, और उसी तरीके से मुल्ला अली खारी रहमतुल्लाह की मिरकातुल मफाती उठाकर देखें, और उसी तरीके से अल्लामा तीबी की शरह मिश्कात उठाकर देखें, कि एक तो माना ये बयान किया गया है मिश्कात, एक तो माना ये बयान किया गया है कि वो हिदायत पर नहीं है,
या उसका ईमान नाकिस है, या वो सुन्नत पर नहीं है, या उसका इस्लाम कामिल नहीं है। यानी इकमाल के मानों में वो बयान किया गया है कि वो सुन्नत के रास्ते पर नहीं, ये माना है। तो माना क्या है, चलिए हदीस में आपको सुनाता हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा, जो हमारे छोटों पर रहम ना करे और हमारे बड़े की इज्जत ना करे, यानी कबीरा ना, और मारूफ भलाई का हुक्म ना दे और मुनकर बराई से ना रोके, और हमारे आलिम का वयारिफ यानी लि आलिमिना हक्कुहु, जो हमारे आलिम का हक ना पहचाने वो हम में से नहीं। सुभान अल्लाह, किसके अल्फाज है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जो उलमा की तकरीम ना करें। और जाहिर सी बात है साथियों, सुभान अल्लाह, यही वजह है कि आप उलमा का आपस में इख्तलाफ देखें। अब जाहिर सी बात है, यहाँ पर एक बात मैं आपको बताता हूँ, जरा गौर से सुने, ये आप ही की फजीलत के लिए होगा। मिसाल के तौर पर साथियों, अब आप फर्ज करें कि आपने दुनियावी इल्म के अंदर, मुझे पता नहीं आप में से कितने लोगों ने मास्टर्स किया है या पीएचडी किया है, तो आप देखिए दुनियावी इल्म के एतबार से, एक मिसाल के तौर पर एक शख्स होता है जिसने पोस्ट ग्रेजुएशन की है और एक शख्स होता है जिसने टेंथ किया है, तो आप बताइए टेंथ के स्टूडेंट को क्या पता कि पोस्ट ग्रेजुएशन में कितनी मेहनत लगती है। एक शख्स फिफ्थ क्लास पढ़ रहा है या सिक्स क्लास पढ़ रहा है और उसको एक पीएचडी वाला शख्स मिल गया, तो सिक्स क्लास स्टूडेंट को क्या पता है कि पीएचडी करने में कितनी मेहनत लगती है। क्यों बताइए आप, क्योंकि वो उस मरहले से गुजरा नहीं। सुभान अल्लाह, गालिबन इमाम ज़हबी लिखते हैं कि आलिम जानता है कि जाहिल क्या है, और से समझे मेरी बात, आलिम जानता है कि जाहिल का मकाम क्या है। क्यों, आलिम भी एक वक्त जाहिल रह चुका था, उसके बाद ही उसने इल्म हासिल किया है कि नहीं, लेकिन जाहिल नहीं जानता आलिम के मकाम को, क्योंकि वो जाहिल है, वो आलिम बना ही नहीं। तो और फिर अल-जाहिलु ला यरिफु मकाना नफ्सी, जाहिल अपने अपने नफ्स को नहीं जानता, यानी अपने मकाम को नहीं जानता, वो आलिम के मकाम को कैसे जानेगा। एक वाकिया है, बहरहाल उसकी सनद की तहकीक मैंने नहीं की, इमाम शाफी रहमतुल्लाह ने उसको एक शायरी में भी बयान की कि जब सैदना अली आए तो सैदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने मजलिस में उनको जगा दी, तो उस वक्त अल्लाह के रसूल ने क्या कहा कि उसका मफहूम ये है कि अहले फजीलत को जानते हैं, यानी फजीलत वाले ही फजीलत वाले को जानते हैं। पता क्या चला कि इल्म वाले ही इल्म वाले को जानते हैं। तो अब आप अगर उठाकर देखें असलाफ की तारीख भरी पड़ी है, मिसाल के तौर पर आप राबियतुर राय को उठाकर देखें, राबियतुर राय, सुभान अल्लाह, इतने बड़े इमाम हैं राबियतुर राय, मस्जिद नबवी के अंदर, मदीना के अंदर कई सालों तक आप दर्श देते रहे। हाँ, अलबत्ता उनके जो वालिद है फर्रुख और सुहेला की जो कहानी सुनाई जाती है, मोहब्बत भरी दास्तान, वो कहानी की कोई हकीकत नहीं। आजकल यूट्यूब में काफी आम है कि द स्टोरी ऑफ फर्रुख एंड सुहेला, वो उसकी कोई हैसियत नहीं है। राबियतुर राय असल में इमाम गुजरे हैं मदीना के, और इमाम ज़ुहरी दोनों हम असर थे काफी, यानी सुभान अल्लाह दोनों में इतना जो है, यूं समझे आप इतना, दोनों बैठे एक दफा उनके मुतालिक इमाम ज़हबी ने सियर के अंदर, तारीख के अंदर, आप ये किताबें उठाकर देखें, आता है कि एक दफा फजर के बाद बैठे बहस शुरू हो गई, मुबाहिसा नहीं इल्मी, यानी यूं समझे गुफ्तगु, जोर हो गए, असर हो गए, जब बाहर आए तो इमाम ज़ुहरी कहते हैं कि मदीना में इनसे बढ़कर कोई इल्म वाला नहीं, रबीयतुर राय कहते हैं कि इन जैसा फकाहत वाला मैंने किसी को नहीं देखा। तो आपस में एहतराम देखें, इमाम ज़ुहरी के मुताबिक, अमर इब्ने दिनार के मुताबिक भी ये मशहूर है, अब उसकी तहकीक की जानी चाहिए कि अमर इब्ने दिनार की पहले राय अलग थी इमाम ज़ुहरी को लेकर, लेकिन जब अमर इब्ने दिनार इमाम ज़ुहरी के दर्स में बैठे तो कहा कि इन जैसा आलिम मैंने नहीं देखा, यानी एहतराम। सुभान अल्लाह, आप उसी तरीके से इमाम अकफश को देखें, इमाम अकफश, मैं असल एक ग्रुप में हूँ अभी भी जो एडमिन्स का ग्रुप है, आप उसमें कल मैंने एक तहरीर डाली थी इमाम सीबुवे के मुताल्लिक, शायद आप लोगों ने पढ़ा है या नहीं वो आप लोग जाने, मैंने उसमें कहा था कि इमाम सीबुवे को उनके वालदा ने वो इसकी वजह से कि सेब की वजह से क्या कहा कि मेरा बेटा सेब की तरह है, इस वजह से वो सेब पे बुलाते थे। पहली किताब है अल किताब, इमाम सीबुवे के उस्ताद है अकफश, अकफश ने उसको नजर सानी की, यानी उसको चेक किया, उसके बाद इमाम सीबुवे ने किताब मुकम्मल की। इमाम अकफश और इमाम फर्रा दोनों जो है लुगत के बहुत बड़े इमाम थे, तो एक दफा इमाम फर्रा रहमहुल्ला इमाम अकफश के पास गए, क्यों, ये उलमा है, पढ़कर देखें सीरत आप लोग, कोई ये जो है फिक्शनल कैरेक्टर्स नहीं है। तो इमाम फर्रा रहमहुल्ला जो इमाम अकफश के पास गए तो इमाम अकफश खुशी से उड़ गए, हालांकि एक कॉन्टेम्पररी, जाहिर सी बात है जो कॉन्टेम्पररीज होते हैं, जो यानी यूं समझे असरी होते हैं, जाहिर सी बात है किस्म का
होता है यूं समझे एक कंपटीशन भी कह लें, हसद भी कह लें, और हुआ भी है ऐसा। मैं बस एक मिसाल देता हूं और आप पढ़कर देखें गूगल पे जाकर अगर वक्त मिला, आप मारे इमाम सियूती और इमाम सखावी के बीच जो मुकालमे हुए, हालांकि दोनों इब्ने हजर के उस्ताद हैं। हाँ ये अलग बात है, इमाम सियूती के बारे में इख्तलाफ किया जाता है कि वो इब्ने हजर के शागिर्द थे या नहीं थे, लेकिन इमाम सखावी इब्ने हजर के शागिर्द थे, इमाम सियूती के मुताल्लिक भी मारूफ है। दोनों के दरमियान कितने ऐसे, इमाम सियूती फिर खस्तलानी का आप देखें, इब्ने कय्यिम और सुक्की का आप देखें। तो बहरहाल लेकिन जब इमाम फर्रा आए इमाम अखफश से मुलाकात के लिए, तो कहते हैं इमाम फर्रा इमाम अखफश को देखकर कि ये सबसे बड़ा लुगत का इमाम है। तो फिर इमाम अखफश कहते हैं कि जब तक आप जिंदा हैं तो हम कैसे बड़े हो गए, आप ही सरदार हैं, आपके मरने के बाद हम सरदार बन सकते हैं, लेकिन जब तक आप जिंदा है आपसे बढ़कर कोई आलिम नहीं। सुभान अल्लाह, यानी ये क्या है, ये यूं समझे आप बड़ापन है, ये जो है वुसत है जो आजकल देखने को नहीं मिलती। इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम, शायद आप लोग जानते हैं या नहीं, हमने इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम, इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम के दरमियान इख्तलाफ था। अगर आप पढ़कर देखें, मैं उस इख्तलाफ में नहीं जाता, बाद मसाइल में इमाम मुस्लिम इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के पास आकर कहे, ऐ उस्तादों के उस्ताद, यानी उस्तादुल असातिज़ा, यानी जो है असातिज़ा के उस्ताद, और आपकी पेशानी चूमी और कहा कि अगर आप इजाजत दें तो मैं आपके पैर भी चूमने के लिए तैयार हूँ। सुभान अल्लाह, यानी कदम बोसी करने के लिए तक भी तैयार हूँ। यानी इख्तलाफ अपनी जगह है, लेकिन एहतराम, यानी देखें आप, इल्म वाला इल्म वाले को पहचानता है। नाफे और सालम रहमतुल्लाह के मुतालिक आता है कि जब तक सैयदना सालम बिन अब्दुल्लाह जिंदा थे तो नाफे रहमतुल्लाह ना रिवायत बयान करते थे और ना नाफे रहमतुल्लाह सुभान अल्लाह क्या है हदीस बयान करते थे। सैयद इब्न मुसय्यब और सुलेमान इब्न यासर को आप देखें, सैयद इब्न मुसय्यब हमाम, सैयद इब्न मुसय्यब बहुत बड़े इमाम है, सैयदना अबू हुरैरा के शागिर्द हैं, यानी कई साल तक आपको हमामा कहा जाता, नहीं मस्जिद का कबूतर, आपने जिंदगी का एक कसीर हिस्सा मस्जिद में गुजार दिया। सैयद इब्न मुसय्यब, आप देखिए सैयद इब्न मुसय्यब और सुलेमान इब्न यासर के दरमियान कैसे मोहब्बत, यानी सुलेमान इब्न यासर भी फकीह थे और कहा जाता है कि जाओ किससे मसला पूछो, सुलेमान इब्न यासर रहमतुल्लाह से। अबू ज़ुर्रा और इमाम अहमद को आप देख, इमाम अहमद को देख लें आप, इमाम अहमद रहमतुल्लाह, हालांकि इमाम अहमद रहमतुल्लाह अपने दौर के बहुत बड़े आलिम दीन थे। इमाम अहमद के पास एक दफा मोहम्मद इब्न इयाज़ अज़ूली आए तो इमाम अहमद तादीम में खड़े हुए और यानी उनसे इकराम के साथ मिले, बल्कि एक रिवायत में आता है कि जब अबू ज़ुर्रा राज़ी बगदाद आए तो इमाम अहमद ने हम्बल सुन्नत नहीं पढ़े, क्यों कि अबू ज़ुर्रा आए पहले उनसे इल्म से इस्तेफादा हासिल करें। तो अहले इल्म का इस तरीके से एहतराम करते थे। आप सोचें कि जब इतने बड़े उलमा जो खुद इल्म के पहाड़ है वो इस तरीके से एहतराम कर रहे हैं, तो हमें किस तरीके से एहतराम करना चाहिए। बदकिस्मती से हमारे यहाँ होता क्या है साथियों, मैं आप लोगों को खासकर, अगर आप लोग उर्दू जानते हैं, मखालात तरबियत आप उठाकर देखें, मखालात तरबियत के अंदर मुख्तलिफ उलमा के मखाले छपे, उसमें आप शेख इरशादुल असरी का मखाला पढ़ें और देखें कि मुख्तलिफ फुरूही मसाइल रखने के बावजूद अहले इल्म के अंदर कैसे एतदाल था और वो कैसे आपस में एक दूसरे का एहतराम करते थे। सुभान अल्लाह, यानी फिक्र अलग होती थी और सुभान अल्लाह क्या कहते हैं कि फिक्र अलग होने के बावजूद, राय अलग होने के बावजूद, मसला अलग होने के बावजूद वो आपस में एक दूसरे से हद दर्जा मोहब्बत रखते थे और हद दर्जा एहतराम करते थे। आप अल्लामा अब्दुल हय लखनवी, अल्लामा अब्दुल हय लखनवी रहमतुल्लाह को उठाकर देखें, अल्लामा अब्दुल हय लखनवी रहमतुल्लाह हनफी है, अल्लामा अब्दुल हय लखनवी जो मैं नाम कह रहा हूँ उसको पढ़कर देखें, बड़ा मारूफ नाम है इल्मी दुनिया में, अल्लामा अब्दुल हय लखनवी रहमतुल्लाह और उलमा अहले हदीस का आप मरासला देखें कि कैसे इख्तलाफ था, दोनों ने आपस में एक दूसरे के खिलाफ रद्द में किताबें लिखी। ये मेरी बात नहीं है, ये हकीकत है तारीख। अब हमारे यहाँ होता क्या है, हमारी ही जमात का कोई शख्स, हमारी आज जमात का कोई आलिम एक छोटी सी गलती कर ले तो उसको अलवला, ये सुभान अल्लाह साथियों, ये अदब के खिलाफ। इल्म वुसअत दिली, इल्म के अंदर वुसअत रहना बहुत जरूरी है, इख्तलाफ बर्दाश्त करें और उसकी गलती को भी नजरअंदाज करें। क्या सुभान अल्लाह किसी बड़े से बड़े आलिम के क्या आपको तफर्रुदात नहीं मिलेंगे? तफर्रुदात से मुराद ऑड ओपिनियन जिसे हम कहते हैं, मिसाल के तौर पर मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा क्योंकि हमारा इतना मकाम नहीं कि हम उन उलमा का नाम लेकर आपके सामने उनके तफर्रुदात बयान करें, लेकिन क्या उसका यह मतलब है कि हम उनका एहतराम नहीं, तो एहतराम बिल्कुल करना चाहिए, यानी एहतराम से मुराद उनका हक जानना चाहिए, उनकी तादीम करनी चाहिए सुभान अल्लाह, बल्कि
ताऊस इब्ने कैसान रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि चार लोगों का अदब व एहतराम सुन्नत है, यानी सुन्नत में से है। क्या? एक तो आलिम है, दूसरा सुफेद बालों वाला यानी एक उम्र दराज जो बूढ़ा होता है, तीसरा हाकिम है यानी सुल्तान है, और चौथा बाप है। ये चार लोग की जो है इमाम बगवी रहमतुल्लाह ने शरह सुन्ना के अंदर बयान किया कि इनका जो है इकराम करना ये सुन्नत में से है। बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस को भी आप देखें जिसको इमाम अबू दाऊद रहमतुल्लाह ने किताब अल अदब के अंदर बयान किया कि क्या है, इन्ना मिन इजलालिल्लाहि अज़्ज़ा वजल्ला, बेशक यानी सुभान अल्लाह सफेद बाले वालों की, यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा कि अल्लाह अज़्ज़ा की ताज़ीम का हिस्सा है। क्या है? अल्लाह अज़्ज़ा वजल की ताज़ीम व बुजुर्गी का हिस्सा है कि आप किसकी जो है इज्जत करें, किसकी जो ताज़ीम करें, सफेद बाले वाले मुसलमान की इज्जत करना, फिर हाफिज कुरान की जो इसमें और यानी बहुत सारे औसाफ बयान की। तो क्या माना साथियों, इससे ये बात पता चली अगर आप गौर भी करेंगे, अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने एक बहुत जो है सुभान अल्लाह एक बहुत यानी यूं समझे आप दिल को छू जाने वाकया जिसको इमाम हैसमी ने मजमा उल कवाइद के नकल किया है। कहा जाता है कि एक दफ़ा जब अब्दुल्लाह इब्न अब्बास और ज़ैद बिन साबित रजी अल्लाह तआला की मुलाकात हुई, अब्दुल्लाह बिन अब्बास अहले बैत में से, ठीक है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने में से, और ज़ैद बिन साबित बहुत बड़े आलिम दीन हैं। तो जब अब्दुल्लाह बिन अब्बास आए तो ज़ैद बिन साबित उनके हाथ को चूमने लगे, इसी किस्म का कुछ वाकया है, और कहा कि हमको ये तालीम दी गई कि अहले बैत से इस तरीके से मोहब्बत की जाए। आप समझ रहे हैं मेरी बात, ये किसका अमल था? सैयदना ज़ैद बिन साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु का। तो फिर अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला ने क्या किया, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने ज़ैद बिन साबित रजी अल्लाह तआला की सवारी की जो मुहार होती है ना, सवारी, उसको थाम ली, यानी जब उनकी सवारी की मुहार लगाम को थाम लिया, कहा हाकज़ा उमिरना अन नफ़अल बि उलमाइना व कुबराइना, कि आप कह रहे हैं कि अहले बैत से ऐसे मोहब्बत करने का हुक्म दिया गया है, यानी उनकी सवार, अब्दुल्लाह बिन अब्बास कोई मामूली आलिम नहीं, थाम कर क्या कहा, हमें भी, यानी किसने, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हमें भी अपने उलमा और बड़ों को ऐसे ही अदब बजा लाने का हुक्म दिया गया, यानी हमें भी यही हुक्म दिया गया कि हम ऐसे ही जो है अदब से उलमा के साथ पेश आए। किसने कही ये बात? अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु ने। बहरहाल ये ये जो बात मैंने अर्ज की इसको इमाम हैसमी रहमतुल्लाह ने मजमा उज़वाइद के अंदर नकल किया। तो जैसा मैं जिक्र कर रहा था, ऐसे बहुत सारी चीज़ें, बल्कि एक बात मैं आपको और भी आगे बताता चलो, इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला कहते हैं, और इस वाक़े को, ये कौल जो अब्दुल्लाह बिन अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु का है, इसको इमाम अब्दुल बर रहमतुल्लाह ने अलजाम बयानुल इल्म फजलीह के अंदर नकल किया। इब्ने अब्बास रजी अल्लाह कहते हैं कि मैं उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला से एक हदीस का माना पूछने के लिए, कितने, सिर्फ एक हदीस का माना पूछने के लिए 2 साल तक इंतजार करता रहा। इनकी हैबत मुझे इनसे सवाल करने से मना थी, यानी जो इनकी जो हैबत थी, यानी जाहिर सी बात है अहले इल्म ने जो उनकी जो मजालिस होती है वो एकदम अलग होती है। तो क्या फरमाया उन्होंने कि 2 साल मैंने इंतजार किया उनसे सवाल करने के, सुभान अल्लाह, यानी इतनी ताजीम थी उनकी जो अहबत थी। सदरा अली इब्न अबी तालिब रजी अल्लाह तआला ने एक लतीफ बात कहते हैं आलिम का हक ये है, और इसको खतीब बगदादी भी नकल किया, इब्न बुलबर रहमतुल्लाह ने भी नकल किया कि आलिम का हक ये है, उसकी ताजीम बयान करते हुए कहते हैं कि आलिम का हक ये है कि उससे ज्यादा सवाल ना करें, जवाब में शिद्दत ना बरतें, जब आमादा ना हो तो इसरार ना करें। यहाँ पर अगर स्क्रीन शेयर होती है तो मैं आप लोगों को अभी बताऊंगा, सिर्फ बात समझाने के लिए। आप लोगों को स्क्रीन दिख रही है मेरी, दिख रही है या नहीं? अभी आप देखें, आप लोग, ये शेख ऑनलाइन है अभी, शेख मकसूद हसन फैजी। तो मैंने शेख को एक सवाल किया, ठीक है, तो शेख ने उसका जवाब नहीं दिया, फिर मैंने और एक सवाल किया, जाहिर सी बात है वो सवाल मैं फुर्सत से आप लोगों को बताऊंगा, फिर तीसरा सवाल मैंने किया तो शेख ने जवाब दिया। अब देखिए जाहिर सी बात है 2 सवाल जब उन्होंने नहीं दिए तो हम इसरार हमने नहीं किया कि उसका आप जवाब दे, तो हमें समझना चाहिए, जाहिर सी बात है कि शेख जवाब नहीं देना चाहते, इसरार हम ना करें, ये
आलिम के शान के खिलाफ है। अगर आलिम, अब हम बहुत सारे तलबा को देखते हैं सवाल करते हैं, फिर वही सवाल करते हैं, फिर वही सवाल करते हैं, इसका मतलब ये है कि वो जवाब देना नहीं चाहता। आप समझ रहे हैं मेरी बात? तो इस चीज का खास ख्याल रखा जाए। तो आलिम का हक ये है कि उससे ज्यादा सवाल ना करे। मैं आपको और भी ऐसी मिसालें दे सकता हूँ। जवाब में शिद्दत ना बरते, जब आमादा ना हो तो इसरार ना करें। यानी आमादा ना हो तो इसरार ना करें, क्या माना? बस औकात पे आलिम से गुजारिश करते हैं, शेख आप घर को आ जाए, शेख हमारे साथ, जाहिर सी बात है कभी वो कहता है कि हम तो, हम इसरार ना करें उसको। जब उठे तो इसका कपड़ा ना पकड़े, इसका कोई राज फाश ना करें। उसने अगर आपको बात बतौर अमानत बयान की, बस औकात देखें। बास तलबा असातिज़ा के दिल के करीब होते हैं, जाहिर सी बात है क्योंकि वो तलबा ज़हीन होते हैं, तो उस्ताद उसकी हर चीज उसको बताता है, यानी तफसील से उसको बताता है कि ये चीजें ऐसी है, ये चीजें ऐसी है, उसको डिटेल से जो है बयान करता है कि मेरी जिंदगी में ये परेशानी आई है, हमने ऐसे देखा है, हमने यूं देखा है, तो वहां पर क्या किया जाए। तो वो तलामिजा उसको अमानत रखे। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। शेख गफूरुल हसन मदनी हफिज़हुल्लाह से हम मिलने के लिए गए, तो जाहिर सी बात है काफी सारी बातें शेख ने हमको बयान की, सुभान अल्लाह, इतनी बातें, यानी आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते उतने इल्म के जवाहिर शेख ने बांटे। तो जाने से पहले इतना कहा कि देखो देखो बेटा, ये मजलिस अमानत है, ये आवाम में बताने की बातें नहीं है, तो हमें क्या करना है? क्या हमें रिकॉर्ड कर उसको सबको बताना है कि शेख ने ये कहा? नहीं। आलिम का आप रास पास ना करें, जो हर चीज रास पास करने से बड़ा नौजबिल्ला है, क्या उससे कोई गुनाह हुआ है, कोई जुर्म नहीं? उसकी बात को अमानत रखा जाए, उसके पास किसी की गीबत ना करें। ये भी उमूमन क्या किया जाता है कि ये गीबत करना, ये आलिम के वक्त को जाया करना है। बदकिस्मती से जब आलिम ही गीबत करने वाला हो तो ये तो ऐसे ही हो गया कि तबीब ही खुद मरीज बन जाए तो वो किसका इलाज करेगा? अल्लाह हम सब की इन चीजों से हिफाजत फरमाए, आमीन। अगर उससे कोई लग्जिश हो जाए तो उसका उज्र कबूल करें, यानी लग्जिश हो जाए अगर वो, अगर आप देखें कि असर का वक्त हो रहा है और वो आपको नमाज पढ़ते हुए नजर नहीं आता, तो इसका ये मतलब हो सकता है कि उसने घर में नमाज पढ़ ली हो या कहीं और नमाज पढ़ ली हो, लेकिन ये समझना कि उसने नमाज ही नहीं पढ़ी, ये क्या है? बदज़नी है। ये मेरे अल्फाज नहीं है, किसके है? सैयदना अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के अल्फाज है, उसका उज्र कबूल करें। तुम पर लाजिम है कि जब तक वो अल्लाह के हुक्म की हिफाजत करे, अल्लाह वास्ते इसका अदब व एहतराम और तादीम करो, इसके आगे ना बैठो, और अगर उस किसी चीज की हाजत हो तो उसकी खिदमत में सबसे पेश पेश रहो, उलमा की खिदमत करे। सुभान अल्लाह। शेख मुकबिल और दीगर उलमा बयान करते हैं कि जो भी तलबा चाहते हैं कि उनकी औलाद आलिम बने, उनकी औलाद जो है वक्त की मुफ्ती बने, तो उन्हें चाहिए कि वो उलमा की तादीम करे। अल्लाह रब्बुल इज्जत उलमा की तादीम, उलमा की मोहब्बत, उलमा की खिदमत करने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत उनके बेटों को उलमा और फुकहा बनाएगा, और ऐसा हुआ है तारीख। आप अब्दुल मन्नान वजीराबादी रहमतुल्लाह को उठाकर देखें, उनके दोस्त थे, उनकी दुआ पर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने एक बेटा उनको दिया, और वो बेटा कौन है? शेख उल हदीस इस्माइल तल्फी रहमतुल्लाह। इतने बड़े आलिम कि हमारे शेख मकसूद हसन फैजी हफिज़हुल्लाह कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिस तरीके से दीन की समझ उनको अता की थी, शायद ही इस दौर में उतनी समझ किसी और को अता की। सुभान अल्लाह। शेख उल हदीस इस्माइल तल्फी गुजरा वाले रहमतुल्लाह अलैह। तो उलमा की खिदमत बराहत। फिर सैयदना अली रजी अल्लाह तआला ने क्या कहा? तुम पर आलिम का हक ये है कि उसके पास आओ तो उसे खुसूसी सलाम करो। यानी बस आ गए, आलिम बैठा हुआ है और ये कहे कि सलाम कर, नहीं, उसे खुसूसी सलाम करो और बकिया लोगों को उमूमी सलाम करो। इसके सामने बैठो, अपने हाथों से इशारा ना करो, अपनी कुन आंखियों से ना देखो, यानी कुन आंखियों घूर कर ना देखो, ये ना कहो कि फलाने आपके कौल के खिलाफ बात कही है। सुभान अल्लाह। ये होता ही, हम मसला पूछने जाते हैं शेख से, शेख आप ऐसा बोल रहे, दूसरे शेख, सुभान अल्लाह ये कौन सी बात है? आप उनसे मसला पूछें और आप जाकर आगे वाले को कह रहे हैं, तो अगर आप उसकी बात सही समझ रहे हैं तो फिर इनसे सवाल क्यों कर रहे हैं? आप गौर करें इन चीजों। और फिर जब शेख नाराज हो जाते तो हम कहते हैं अरे शेख के पास नरमी नहीं है, शेख को तो गुस्सा आ जाता है। आप देखिए हक को अदा नहीं कर रहे हैं, और वो हक को अदा नहीं करने की वजह से फिर जाहिर सी बात है हर एक का मिजाज एक नहीं होता, किसी को गुस्सा आ जाता है, कोई माफ कर देता है, जाहिर सी बात है। तुम पर उलमा का हक ये है, और अपनी और उस, यानी सैयद अली क्या कह रहे हैं कि ये ना कहो कि फलाने आपके कौल के खिलाफ बात कही है, उसका कपड़ा ना पकड़ो, उससे सवाल में इल्हा व इसरार ना करो, क्योंकि इसकी हैसियत ताजा खजूर जैसी है जिससे कुछ ना कुछ तुम पर गिरता ही रहता है, यानी कुछ ना कुछ तो तुम फायदा उठाओगे। सुभान अल्लाह।
कुछ ना कुछ तो तुम फायदा उठाओगे, तो उसको यानी बताना मकसद ये है कि उसको परेशान ना किया जाए। तो ये सुभान अल्लाह मुख्तसर सी बातें थी कि दो ही हक, मैंने तो समझा कि सात हक मैं आपके सामने बयान करूंगा, लेकिन सात हक मैं आपके सामने बयान नहीं कर पाया, वक्त भी हो चुका है, 4 मिनट है। और अगर किसी का आपको कुछ और भी सवाल है तो अभी ये 3-4 मिनट में मौजू से मुतालिक है ऐसी बात है। देखिए मैं आप लोगों को बताता हूँ कि हर सवाल का जवाब अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको कहने सुनने से ज्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।